कल फाफड़ा देखने आ रहा है, मुझे कोई तमाशा नहीं चाहिए, समझा देना इसे। आओ बेटा बैठो, घर देखने में कोई दिक्कत तो नहीं हुई? जलेबी को ले आओ। मुझे जलेबी पसंद है, शादी की डेट रखते हैं। समोसा सब खत्म हो गया, अब कल मेरी शादी है। मेरे दिल बता